स्लीप डिप्रिवेशन बहुत कॉमन है। कैसे पता चले कि स्लीप डिप्रिवेशन है? क्या क्या सिम्टम्स होते हैं? आज इसमें मैं आप 3 चीज़ बताऊंगा। वन ऑफ देम इज़ कॉन्स्टिपेशन। अगर आप स्लीप अच्छे से नहीं लिए हैं तो आपका पेट में गैस बनेगा नीचे की ओर, बिकॉज़ आपको मोशन उस दिन नहीं होता है या आपको बार बार जाने का मन होता है, आपका मन शांत नहीं रहता है। सेकेंड है, आपका चेहरा जो है कम ग्लो करता है, बिकॉज हार्मोन MSH, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये ज़्यादा बनता है जब आप कम सोते हो, एंड आपका उस दिन फेस ग्लो कम होता है। थर्ड है कि आपको जो है जिस दिन आप कम सोओगे या अगर आप क्रोनिक कम सोते हैं तो आप देखेंगे आपको पेट से रिलेटेड या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड आपका अपसेट रहेगा। हो सकता है आपको पेट अपसेट, गैस्ट्राइटिस, ये सब सिम्टम्स होंगे, या आपको राइनाइटिस या कोल्ड कफ ये सब चीज़ होने लगता है। सो दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट 3 बेसिक थिंग्स विच शोज़ दैट कि अगर आपको स्लीप डिप्रिवेशन है तो आपको ये सिम्टम्स हो सकते हैं। थैंक यू।